तो स्वागत है आपका हमारे चैनल आशा इलेक्ट्रिकल में। आज आज हम आपको बताएंगे आपका अगर छत पंखा उल्टा चल रहा तो उसे कैसे ठीक करें। ये देख सकते हो आप, हमारे पास ये 24 इंच का सीलिंग फ़ैन है जो कि उल्टा चल रहा है। इसका पंखा ऊपर की तरफ फेंक रहा है, नीचे की तरफ नहीं फेंक रहा है। देख सकते हो आप, मैंने इसको स्लो कर रखा है ताकि आपको पता चले ये उल्टा किस तरफ चलता है। देख सकते हो ये उल्टा चल रहा है, तो इसका पंखा ऊपर की तरफ ही, हवा ऊपर की तरफ रह रहा है, नीचे नहीं जा रहा है। तो हम इसको आज रिपेयर करेंगे। अगर आपका भी ऐसा कर रहा हो, पंखा उल्टा चल रहा हो, तो दोस्तों उसको रिपेयर करने के लिए तो दोस्तों हम टेस्टर की सहायता से जो ये पंखा उल्टा चल रहा है इसको सीधा करेंगे। ये देख सकते हो आप, यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ। ये रेड कलर का यहाँ पे है सबसे ऊपर में, इसे हमें कुछ नहीं करना है। ये जो बीच में लगा हुआ है ना दोस्तों, ये बीच वाले को हमें खोल लेना है। ये हमने बीच वाले को खोल लिया। लाइन से टेस्टर से चेक कर लेंगे लाइन आ रहा है या नहीं आ रहा है। अब उसके बाद हमें सबसे नीचे वाला खोलना है, और सबसे नीचे वाले को हम बीच वाले में लगा देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने नीचे वाले को ऊपर लगा दिया और ऊपर वाले को नीचे, मतलब बीच वाले को नीचे लगा दिया है और नीचे वाले को बीच वाले में। अब हम इसे चालू करेंगे दोस्तों और चेक करेंगे कैसे चल रहा है। तो दोस्तों अब ये सही सीधा चल रहा है। आप देख सकते हैं नीचे पन्नी भी हिल रही है और हमारा पंखा भी सीधा हो गया है। तो हमारा वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताना, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें।